السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اے ختم رسل سید کل سرور ذیشان سلطانوں کے سلطان تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان تم سامنے ہو اور میں ہوتا رہوں صدقے مقصد یہ برائے احسان کئی تم نے کیے تم پہ میں قربان ہاں یہ بھی ایک احسان مشکات نبوت کی ضیا دیکھ رہا ہوں مشکات نبوت کی ضیا دیکھ رہا ہوں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں دیوانے ہیں جو کل سے جدا کرتے ہیں جز کو دیوانے ہیں جو کل سے جدا کرتے ہیں جز کو جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں پھر آ گیا عشر محرم حسین پھر یاد آ رہے پھر آ گیا عشر محرم حسین پھر یاد آ رہے ہیں جو ان پہ قربان ہے جان و دل سے پھر ان پہ آنسو بہا رہے ہیں جو ان پہ قربان ہے جان و دل سے پھر ان پہ آنسو بہا رہے ہیں حسینیت جسے کہیے وہ سب کے بس کی نہیں حسینیت جسے کہیے وہ سب کے بس کی نہیں خدا کی دین ہے وہ جس کو سرفراز کرے برادران عزیز بڑے پرمرس خطاب ہم نے سماعت کیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو یوں تو بہت سی آیتیں اور اہل بیت اطہار کی شان میں سینکڑوں آیتیں نازل فرمائی اور یہ کوئی مبالغہ نہیں جب میں سینکڑوں کہہ رہا ہوں تو کوئی مبالغہ نہیں یہ حقیقت پر مبنی خول میں آپ کے سامنے نقل کر رہا ہوں کیونکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما ارشاد فرماتے ہیں جو رئیس المفسرین ہے جو حبر الامت ہے کہ جن کے انشراح صدر کے لیے سرور کائنات نے دعا فرمائی آپ نے فرمایا کہ مولائے کائنات سیدنا علی مرتضیٰ کی شان میں اللہ نے 300 سے زائد آیتیں نازل فرمائی تو صرف مولائے کائنات کی شان میں 300 آیتیں ہیں تو تمام اہل بیت اطہار کی شان میں کتنی ہوگی اس لیے میں نے سینکڑوں کہا اب اس کے بعد پھر آیتیں تو بہت ہیں ہم سنتے ہی رہتے ہیں جب کہیں پر اللہ نے کہا کہ اہل بیت اطہار سے محبت ہر مومن کے لیے ضروری ہے کہیں آیت تطہیر میں اللہ نے اہل بیت اطہار کی پاکی کا بیان فرمایا کہیں آیت مباہلہ میں اہل بیت اطہار کی سرداری کا بیان ہو رہا ہے کہیں آیت جہاں جو صدقے کی آیت ہے وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اہل بیت اطہار کی سخاوت کا بیان ہو رہا ہے قرآن اہل بیت اطہار کے اوصاف جمیلہ کو بیان کر رہا ہے لیکن آج جو میرا معروضہ ہے وہ بالکل بنیاد پر مبنی بالکل بیسک ریکوائرمنٹ جسے کہتے ہیں اس پر میں آپ کے سامنے کچھ معروضہ پیش کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول کئی جگہ قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر اللہ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا حکم فرمائی جب ہم یہ آیت کریمہ سنتے ہیں خطابات اس آیت پر ہوتی ہے تو یہ خیال ہوتا ہے کہ اس سے تعلق تو ہے عبادات کے ساتھ ہے معاملات کے ساتھ ہے عقوبات کے ساتھ ہے نہیں یہ ایک ایسی اصل ہے ایک ایسی جامع آیت ہے جو زندگی کے ہر ایک شعبے میں
इस्लाम के हर एक गोशे के लिए रहनुमाई फरमा रही है और अल्लाह हुक्म दे रहा है कि जिस कदम पर तुम चल रहे हो, जो असर तुम आगे बढ़ा रहे हो, वहाँ पर तुम्हें इसका ख्याल रखना होगा। जिस उन्वान पर तुम गुफ्तगू कर रहे हो, जिस लहजे में ज़िंदगी गुजार रहे हो, वहाँ पर तुम्हें इस आयत का ख्याल रखना होगा कि हर लम्हा, हर लहजा, हर सांस, हर उन्वान, हर मज़मून में तुम्हें यह ख्याल रखना होगा कि तुम्हें अल्लाह उसके रसूल की इताअत करनी है। तो आज हमारा जो मज़मून है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ हमारा ताल्लुक कैसा हो, एक मोमिन का ताल्लुक कैसा हो, एक मोमिन आपसे कैसी मोहब्बत करे। तो यहाँ पर मैं कोई मुबालगा नहीं चाहता, एक आदमी की तरफ से कोई कोशिश नहीं चाहता। मेरा यही अपील है, यही गुजारिश है कि जो अल्लाह उसके रसूल ने हुक्म दिया उतना कर लो, कामयाब हो जाओगे। जैसी मोहब्बत करने का हुक्म अल्लाह ने दिया वैसी मोहब्बत करें, जैसी मोहब्बत का नमूना, जैसी मोहब्बत की मिसाल, जैसे मोहब्बत का अंदाज हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, वैसा कर लो कामयाब हो जाओगे। असल को तो ना पाओगे, कम से कम नकल कर लो, कामयाब हो जाओगे। इस चीज को गौर करें, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। इस उन्वान में आप कुछ ना करें, हुजूर पाक की इताअत, हुजूर पाक की जो मोहब्बत है, दुरूद पाक पढ़ने अल्लाहु सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। बिरादरान अजीज, कि हमें कोई चीज अगर करनी है तो रसूल पाक की इताअत करनी है। जैसे हमने सुना कि आज एक अजीब शोशा, अजीब एक वसवसा, अजीब एक ख्याल चल रहा है लोगों के जहनों में, और वो ख्याल पैदा किया जा रहा है। मैं सोचता था कि जब सूरह नास पढ़ते हैं तो अल्लाह फरमाता है, युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास, कि कुछ होंगे शयातीन में से जो लोगों को भटकाते होंगे, कुछ होंगे इंसानों में से जो लोगों को भटकाते होंगे। वो कैसे होंगे? उनके चेहरे कभी नजर नहीं आते थे, उनका ख्याल कभी हमें जामित अंदाज में नजर नहीं आता था कि ये कैसे होंगे। आज नजर आ रहे हैं कि लोगों को भटकाएंगे कैसे, इस्लाम की राह से हटाएंगे कैसे, इस्लाम से कैसे दूर करेंगे, ईमान उनके दिल से कैसे निकालेंगे। तो आज नजर आ रहा है, आज जब कभी अहले बैत आधार की मोहब्बत का जिक्र होता है, इमाम हुमाम के गम का जिक्र होता है, तो आज सोशल मीडिया क्योंकि सबको जोड़ भी रहा है और कहीं कहीं बिगाड़ भी रहा है, तो वहां हम देखते हैं कि लोगों ने आज ये कहना शुरू कर दिया कि शहादत तो बड़ा अजीम मर्तबा है, शहादत बहुत बड़ा अजीम मर्तबा है। हमने हबीब पाया साहब हफीजाहुल्लाह से अभी सुना शहीद के माना क्या है और शहादत हुसैन की इनफरादियत क्या है। तो शहादत से लोग ये समझते हैं, लोगों को यह ख्याल पैदा हो रहा है और पैदा किया जा रहा है कि शहादत की वजह से इमाम हुमाम को कोई फजीलत व मर्तबा मिला होगा। लेकिन यहाँ पर यह बात अर्ज कर दूं, क्योंकि मैं हम्बली हूँ, तो इमाम अहमद बिन हम्बल के उस कौल से मैं इस्तेफादा करते हुए एक बात अर्ज कर रहा हूँ कि जब मौलाए कायनात की खिलाफत की बात आई और लोगों ने कहा कि मौला अली को खिलाफत से सरफराज किया गया और खिलाफत से मौला अली की फजीलत कितनी बढ़ गई, तो इमाम अहमद ने एक तारीखी जुमला इनायत फरमाया और फरमाया कि लोगों सुनो कि खिलाफत से अली की फजीलत में कोई फर्क नहीं आया, लेकिन जब अली ने खिलाफत पर अपने आप को जागुसी किया तो खिलाफत का मर्तबा बढ़ गया। तो मौला अली के खिलाफत पर फाइज होने से खिलाफत को अजमत मिली, खिलाफत की फजीलत बढ़ी। इमाम अहमद फरमा रहे हैं। तो अब यहाँ पर यह बात अर्ज कर दूं कि जैसे मौला अली के खिलाफत पर फाइज होने से खिलाफत की अजमत व फजीलत पड़ी, वैसे ही शहादत पाने से शहादत की अजमत व फजीलत इमाम हुसैन की शहादत से पड़ी। शहादत को अजमत दी है इमाम हुसैन ने, शहादत ने नहीं। तभी तो इस शहादत का शोहरा था, तभी तो शहादत का चर्चा था। 60 बरस पहले, 50 बरस पहले मेरे आका फरमा रहे हैं मेरा हुसैन शहीद होने वाला है। वजह क्या है? इसमें दो वजूहात हैं।
एक तो इस शहादत की शोहरत हो, दूसरी इत्माम हुज्जत हो, ताकि लोगों को पता चल जाए कि देखो हुसैन पाक को शहीद किया जाएगा और हक हुसैन के साथ होगा। सामने लश्कर जर्रार हो तब भी गुमराह होगा, कसरत हो तब भी गुमराह होंगे। ये बात बतानी मकसूद थी, इत्माम हुज्जत हो, बाद में ये कहा जाए कि उनको मालूम ना था होगा, उनको पता नहीं था शायद, बाद में तौबा कर ली होगी, तो यहां इत्माम हुज्जत की गई। और दूसरी चीज, आज एक और बात जो बताई जा रही है कि देखो भाई शहादत पर गम का इजहार ऐसे नहीं होना चाहिए, और ये तकाबुल किया जा रहा है कि शहादतें तो और भी है ना, उस पर गम का इजहार क्यों नहीं होता। इसीलिए मैंने आयत करीमा को जो आपके सामने पेश किया, अल्लाह क्या फरमा रहा है, रसूल पाक की इताअत करो, अल्लाह की इताअत करो, रसूल पाक की इताअत करो। हजरत उमर फारूक की शहादत का जिक्र मिलता है, बहुत पहाड़ का वो रिवायत हमारे सामने है, सही हैन में इसको नकल किया गया, मेरे आका जलवा फरमा है अहद के ऊपर, सिद्दीक़ अकबर साथ हैं, फारूक आजम साथ हैं, उस्मान गनी साथ हैं रज़ी अल्लाह अन्हुम। जब इन बाजलील बाख़द्र शख्सियात को अहद ने महसूस किया, सही हैन में रिवायत है कि अहद में जुम्बिश आने लगी, अहद पहाड़ को वजद आ गया कि मेरी किस्मत खुल गई, आज कैसी शख्सियात मुझ पर जलवा फरमा है, सरवरे कायनात मुझ पर जलवा फरमा है, सिद्दीक अकबर मुझ पर जलवा फरमा है, फारूक आजम उनके साथ है, उस्मान गनी तशरीफ फरमा है। अहद में जुम्बिश आई, मेरे आखा ने उस जुम्बिश को महसूस किया तो अपना आसाए करीम उस पर रखते हुए कहा, ऐ अहद खुम ठहर जाओ, अहद रुक जा, ऐसे न कर, वजद में ना आ, क्या तुझे मालूम नहीं कि तुझ पर एक नबी, एक सिद्दीक और दो शहीद ठहरे हुए। हुजूर पाक ने वहां पर अहद को समझा भी दिया, अहद को रुका भी दिया, और ये बता भी दिया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, हजरत उमर फारूक शहीद हैं, हजरत उस्मान गनी शहीद हैं, बता तो दिया। ऐलान शहादत हुई, अंदाज शहादत यूं था, मौला अली मुश्किल कुशा की शहादत का चर्चा हुआ, मेरे आका ने मौला अली की शहादत का बयान फरमाया और कहा कि सबसे बदतरीन शख्स वो होगा, दुनिया का सबसे बदतरीन शख्स वो है जो अली को शहीद करेगा। एक वो था जो हजरत साले अलैहि सलाम की ऊँटनी को ज़िबह किया था, और एक वो है जो अली को शहीद करेगा। मौला अली की शहादत का भी जिक्र मिला, हजरत जाफर तैयार की शहादत का जिक्र मिलता है, सैकड़ों सहाबा इकराम की शहादतों का जिक्र मिला, लेकिन किसी शहादत पर हुजूर पाक ने आंसू नहीं बहाए, रंजीदा नहीं हुए, गमजदा नहीं हुए, अश्कबार नहीं हुए, आपके चेहरे अनवर पर आंसुओं का असर नजर नहीं आया। लेकिन हम देखते हैं कि जब जब हुजूर पाक इमाम हुमाम की शहादत का जिक्र कर रहे हैं, जब जब इमाम हुसैन अलैहि सलाम को देख रहे हैं, कभी बीबी उम्मे फजल बयान कर रही है, कभी बीबी उम्मे सलमा बयान कर रही है, कभी मौलाए कायनात बयान कर रहे हैं, जा बजा अलग अलग अंदाज में हुजूर पाक ने शहादत इमाम हुसैन का जिक्र फरमाया, और जब भी फरमाया आपकी आंखों से आंसू रवां होते थे। ये सुन्नत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब लोग ये कहते हैं कि दूसरी शहादतें हैं, तो उनको यही जवाब देना है कि जैसे हुजूर पाक का अमल था हमको वैसे ही अमल करना। जो शेर अभी पढ़ा गया कि खलीक उस वाक़े से खबर रोते थे रसूलुल्लाह, उन्हीं की पैरवी में हम भी अब आंसू बहाते हैं। ये बात को समझने और समझाने की ज़रूरत है। अब आगे चलें कि इमाम हुसैन हसनैन करीमैन अहले बैत अतहार के फजाइल बहुत ज़्यादा हैं, कसीर फजाइल हैं। उसके अंदर एक हदीस पाक बड़ी प्रोमिनेंट हदीस जिसे कहते हैं, बहुत ही मोतबर और बहुत ही ज़्यादा इसकी अहमियत है, वो हदीस पाक सही मुस्लिम में भी मिलती है, इमाम तिरमिज़ी ने भी नकल फरमाए हैं, इमाम नसाई ने भी नकल फरमाया है, इसे हदीस सखलैन कहते हैं। हदीस सखलैन के अंदर बयान हुआ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा के वक्त पे भी बयान फरमाए और उसके बाद भी बयान फरमाए कि इन्नी तारिकुम फीकुम मुस्तखलैन, कि मैं तुम्हारे दरमियान में दो भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, दो बहुत भारी चीज़ें तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूँ। पहली चीज़ फरमाते हैं मेरे आका, किताबुल्लाह हब्लुन ममदूदुन बैन समाई वल अर्ज़,
या अल्लाह की किताब छोड़े जा रहा हूं जो एक रस्सी है जमीन और आसमान के दरमियान। दूसरी चीज फरमाते हैं अहले बैत इतरती, मेरी अहले बैत मेरी इतरत छोड़े जा रहा हूं। मा इन तमस्तक तुम लन तजिल्ला अबदा, अगर तुम इनको थामे रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे, कभी गुमराह नहीं होंगे। और एक और हदीस पाक में आया इसी का कंटिन्यूशन आगे फरमाया कि लन यतफरका हत्ता यरिदा अलैल हौज, कि ये दोनों जुदा नहीं होंगे, कभी जुदा नहीं होंगे और हमेशा साथ रहेंगे यहां तक के हौज कौसर पर मेरे पास आ जाए। तो हिदायत के दो जरिए हुजूर पाक ने बयान फरमाए, गुमराही से बचने के दो रास्ते बयान फरमाए, दो चीजें बयान फरमाई और फरमा दिया कि इनको थामे रखो, इनको पकड़ लो, इनको अपने सामने से सिमेट लो, कामयाब हो जाओगे, गुमराह नहीं होंगे। जब जब ये हदीस पाक सुनता था पढ़ता था इसके अंदर एक तावील की जाती थी, हमेशा तावील होती थी। तावील यूं कि कुरान तो चल रहा है, कुरान तो सीना पसीना नुस्खों में सहीफों में छापते हुए ऑडियो के अंदर आज प्रिंटेड आप हमारे हाथों में है, हमारे पास है, हम पढ़ रहे हैं, कुरान तो जारी है और क़यामत तक जारी रहेगा, यूं ही चलता रहेगा। लेकिन अहले बैत अतहार का तो जो सफ़र था करबला में रुका, उसके बाद आकर अइमा का सफ़र कहीं ना कहीं रुक गया, लेकिन हुजूर पाक ने कहा कि दोनों साथ हैं, ये जुदा नहीं होंगे, ये कभी जुदा नहीं होंगे। बात होता ये था कि हम तावील ये करते थे, उसकी तशरीह तसरीह यूं होती थी कि वजह यह है कि देखो भाई कुरान के साथ अहले बैत की मोहब्बत हो, कुरान पर वैसे अमल हो जैसे अहले बैत अतहार ने किया, कुरान जैसे हमारे लिए थ्योरी है उसका प्रैक्टिकल अहले बैत अतहार ने कर समझाया, या फिर ये बयान किया जाता कि कुरान हमारे लिए एक अमली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है कि जिस पर हमें चलना है, ये हमारा दस्तूर हयात है, इस लिहाज से जिंदगी गुजारनी है। और अहले बैत अतहार की मोहब्बत ये जुज़े ईमान है कि जब तक वो ना हो ईमान मुकम्मल नहीं और इस ईमान के बगैर अमल मुकम्मल नहीं। यूं तो ऐसे कई हम तसरीहात करते हुए इस हदीस पाक को समझते और समझाते थे, लेकिन अभी दौरान खिताब एक बात जहन में आई, वो बात आपके सामने मैं अर्ज करना चाहता हूँ। वो ये है कि जब हम गौर करते हैं कि मौला अली मुश्किल कुशा शहीद हुए, इमाम हसन मुश्तबा शहीद हुए, इमाम मौला हुसैन शहीद हुए, अइमाए अहले बैत सबके सब शहीद किए गए, सबके सब शहीद हुए, और ये शहादत का मर्तबा, शहादत की फजीलत, शहादत का जो मामला है वो ये है कि अल्लाह फरमा रहा है वला तखूलु लिमन युख्तलु फी सबीलिल्लाहि अम्वात बल अहयाउ, वो तो जिंदा है, वला तहसबन अल्लज़ीना खुतिलु फी सबीलिल्लाह बल अहयाउ, कि वो जिंदा है, अल्लाह फरमा रहा है कि वो जिंदा है। तो अब यहां समझ में मुझे थोड़ा थोड़ा आया, मैं रहनुमाई चाहता हूं, आगे भी इसके ऊपर और गौर करना चाहता हूं, और आप लोगों को भी दावत फिक्र देता हूं कि उधर हुजूर पाक ने फरमाया था कि कुरान और अहले बैत कभी जुदा नहीं होंगे, साथ साथ चलेंगे, यहां तक के हौज़े कौसर पर आएंगे। तो आज समझ में आता है कि अल्लाह ने सबके सब अइमा अहले बैत को शहादत से क्यों नवाजा, क्योंकि उन्हें कुरान के साथ चलना था, आम होते तो मिट जाते, शहीद है जिंदा है कुरान कहता है, और कुरान ये भी कहता है कि जब तक मैं हूँ ये शहीद मेरे साथ चलेंगे, इनका फैजान मेरे साथ चलेगा और हम जुदा ना होंगे यहाँ तक के हौज़े कौसर पहुँच जाएंगे। برادران عزیز، یہ ایک فکر یقیناً اس محفل کی برکت ہے، امام کی نسبت ہے، یہ بات سمجھ میں آئی ہے اور انشاءاللہ اس پر اور غور و خوض کرنے کی مجھے یقیناً ضرورت ہے، لیکن بات بڑی واضح نظر آتی ہے کہ یہ ساتھ چھوٹنے والا نہیں ہے، یہ تو ساتھ ہیں، اب جو چھوٹ رہے ہیں وہ گمراہی کی طرف جا رہے ہیں، वो भटक रहे हैं। अगर कोई ये समझता है कि मैं सिर्फ कुरान को लेकर चलूंगा और कामयाब हो जाऊंगा, नहीं हो पाएगा। कोई ये समझता है कि सिर्फ दावा मोहब्बत अहले बैत हो कामयाब हो जाऊंगा,
नहीं हो पाएगा जब तक कि ये दोनों के दामन से वाबस्ता ना होगा, कामयाबी उसे हासिल नहीं होगी। बिरादरान अजीज, उसके बाद हम देखते हैं अहले बैत अतहार और इमाम हुमाम का जो मामला है, शहादत इमाम हुसैन, इनफरादियत और इसके दरमियान आने वाली जो कुर्बानियाँ अहले बैत अतहार ने दी हैं, इसकी तैयारियों में जो कुर्बानियाँ हुई हैं उसको भी सुनने की ज़रूरत है और इमाम आली मुकाम के मकाम को समझने की ज़रूरत है कि आपका मकाम कितना बुलंद बाला है, हुजूर पाक के पास आपका मकाम कैसा था और उसके लिए क्या कुर्बानी हुई है। एक रिवायत अर्ज करूँ, बड़ी मशहूर रिवायत है कि यही अहले बैत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो खबरें आ रही थी इमाम हुमाम की शहादतों की, जो पेशन गोइयाँ फरिश्ते लेकर आ रहे थे, उसमें एक रिवायत ये भी मिलती है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जलवा फरमा है, आपके एक जानू अकदस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और एक और जानू अकदस पर आपके शहजादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हुजूर के शहजादे हैं, सबसे छोटे शहजादे, दोनों शहजादों को लेकर हुजूर पाक बड़ी मोहब्बतों से उनको देख रहे हैं और मेरे आखा का ये जलवा था, ये अदा थी मेरे आखा का, ये अंदाज था मेरे आखा का मोहब्बत का कि इमाम हुमाम को सूंघते अपने बच्चों को सूंघते और कहते कि ये मेरे फूल हैं, इनको सूंघता हूँ, इनको चूमता हूँ, मेरे आखा को तस्कीन मिलती, खुशी मिलती। इसी अंदाज मोहब्बत को जिब्राइल ने देखा, कुछ देर देखते रहे, हुजूर पाक ने कहा देखा जिब्राइल क्या देख रहे हो, ये मेरे बच्चे हैं, इनसे मोहब्बत करता हूँ, ये मेरे फूल हैं। जिब्राइल अमीन ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह आप पर सलाम हो, अल्लाह आप पर सलामती भेजता है, आज एक अजीब मामले के साथ आपके पास आया हूँ, एक अजीब हुक्म लेकर आपके पास हाजिर हुआ। हुजूर पाक ने कहा बताओ क्या बात है। जिब्राइल अमीन ने अर्ज किया कि अल्लाह का हुक्म है कि अल्लाह आपसे ये फरमाता है कि ये दोनों शहजादों में से किसी एक को आपको देना होगा। एक तरफ आपके शहजादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है और एक तरफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, एक तरफ हुजूर के अपने लगते जिगर नूरे नजर और एक तरफ नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। अब हुजूर पाक के सामने ये बात रखी गई, अल्लाह का फरमान है कि अल्लाह फरमा रहा है कि इख्तियार हबीब आपको दिया है, जिसे चाहे चुन ले, एक आपके पास रहेंगे एक हमारे पास आएंगे। अल्लाह का हुक्म है दोनों में से एक आप और एक हमारे पास आएंगे, क्या किया जाए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखों से आंसू रवा हैं और फरमाते हैं जिब्राइल मेरे बेटे इब्राहिम को लेकर जाओ, हुसैन को नहीं, मेरे बेटे इब्राहिम को लेकर जाओ, क्योंकि इब्राहिम की जुदाई से मुझे तकलीफ होगी और अगर हुसैन जुदा हो जाए तो मुझे भी तकलीफ होगी और मेरे लखते जिगर मेरी फातिमा को भी तकलीफ होगी, मेरे अली को भी तकलीफ होगी, सारा खानवादा मुतासिर होगा। इब्राहिम के जाने पर सिर्फ मैं गमजदा हूँ, मैं ये बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरी फातिमा गमजदा हो जाए, अली गमजदा हो जाए, मुझे फातिमा का गम बर्दाश्त नहीं, मेरे बेटे को ले जाओ। अब यहाँ देखिए कि इमाम हुसैन के लिए हुजूर पाक ने अपने शहजादे को पेश कर दिया और हमेशा फरमाते हैं, खतीब बगदादी नकल फरमाते हैं शवाहिदुन्नबुव्वा के अंदर इमाम जामी फरमाते हैं कि जब कभी उसके बाद इमाम हुसैन को अपने गोद में लेते और आपको चूमते, कहते कि हुसैन मैंने तुम पर अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। कौन फरमा रहे हैं? सरवरे कायनात फरमा रहे हैं कि हुसैन मैंने तुम पर अपने बेटे को कुर्बान कर दिया और आगे तैयार किया कि जब इस्लाम को जरूरत पेश आएगी, इस्लाम को जरूरत होगी तो यही हुसैन मेरे इस्लाम को बचाएगा। तो इमाम हुसैन वो है कि जिनके लिए हुजूर पाक ने अपने शहजादे की कुर्बानी दी। बिरादरान अजीज, मकाम इमाम हुमाम को समझें। और अगर जब हम ख्वाजाए ख्वाजगा के अशआर पढ़ते हैं, शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन, दीन पनास्त हुसैन, तो लोगों को यहां पर भी एतराज होता है, लोगों के जहनों में
ये बात पैदा होती है, भाई कुरान है, हदीस है, फिर इमाम हुसैन दीन कैसे हो गए? दीन की बुनियादें कुरान है, हदीस है, फिर आप ख्वाजा खाजगा फरमा रहे हैं, कोई मामूली शख्सियत नहीं है। ख्वाजा गरीब नवाज सरकार वो है कि जिन्होंने लाखों को मुसलमान किया। आज जितने कहते हैं इन्होंने लाखों मुसलमान देखे नहीं होंगे, उतनों को उन्होंने मुसलमान किया है। जब वो फरमा रहे हैं कि दीनस्त हुसैन, दीन पनास्त हुसैन, तो बात बड़ी भारी है, इसको समझना होगा। अब बात क्या है, थोड़ा ऊपर से आए तो बात समझ में आएगी कि जब दीन की इब्तिदा हुई, मैंने इससे पहले भी अर्ज किया कि दीन की इब्तिदा हुई, दीन बढ़ने लगा, तो दीन कौन? हुजूर पाक दीन है। दीन कौन है? हुजूर पाक है, आपका फरमान है, आपका ख्याम है, आप फरमा रहे हैं वो दीन है, आप समझा रहे हैं वो दीन है, आप बता रहे हैं वो दीन है, सरवरे कायनात का खौल व फैल, आपकी तकरीर, ये दीन है। और दीन पनाह कौन है? मौला अली मुश्किल कुशा है, सिद्दीक अकबर है, फारूक आजम है, उस्मान गनी है, अम्मार बिन यासर है, सलमान फारसी है, अबू ज़र ग़फ़ारी है, ये दीन पनाह है। इन्होंने वादा किया है, मौला अली मुश्किल कुशा का वो वाक़िया तो हमने सुना है, बचपन है, कम सिनी है, आप वादा करते हैं या रसूल अल्लाह मैं आपके आगे कटूंगा, दाएं कटूंगा, बाएं कटूंगा, पीछे कटूंगा, मैं आपके साथ चलूंगा, तो दीन सरवरे कायनात है, तो दीन पनाह मौलाए कायनात है। दीन सरवरे कायनात है तो दीन पना सिद्दीक अकबर है, दीन सरवरे कायनात है तो दीन की खिदमत के लिए फारूक आजम है, ये सब सिपर बन के खड़े हैं ये दीन की हिफाजत के लिए। उसके बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाहिरी पर्दा फरमाई हुई, अब दीन का निज़ाम सिद्दीक अकबर के हाथ में, खलीफे राशिद, खलीफे अव्वल, अमीरुल मोमिनीन कौन है? सिद्दीक अकबर है, हजरत अबू बकर सिद्दीक है। अब वहां आपके हाथ में निजामे दीन, और दीन की पनाह कौन कर दे रहे हैं, दीन की हिफाजत कौन कर रहे हैं? मौलाए कायनात है, फारूक आजम है, उस्मान गनी है रजी अल्लाह अन्हुम, और तमाम सहाबा। सिद्दीक अकबर का दौर खिलाफत खत्म हुआ, हजरत फारूक आजम मनसब खिलाफत पर जलवा फरमा हुए, तो निजामे दीन आप हैं, दीन चलाने वाले आप, तो दीन की पनाह देने वाले मौलाए कायनात खड़े हैं, उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु खड़े हैं, सहाबा इकराम खड़े हैं। उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु का दौर आया तो मौलाए कायनात साथ खड़े हैं, मौलाए कायनात का दौर आया तो हसन मुश्तबा है, हजरत अम्मार बिन यासिर है, इमाम हुसैन है, तो मौलाए कायनात निजामे दीन को क़ायम करने वाले दीन है, तो दीन पनाह इमाम हुसैन, इमाम हसन, हजरत अम्मार बिन यासिर है। उसके बाद फिर आगे सिलसिला चला, इमाम हसन जब मनसब खिलाफत पर फाइज हुए तो आप निजामे दीन के मुहकम बने, और आपके तहत दीन पना आपके साथी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सब बने। इस तरीके से सिलसिला चला, यूं ही सिलसिला चलता रहा, दीन, खियामे दीन, निजामे दीन और दीन की हिफाजत करने वाले मुहाफिज़े दीन यूं ही चलते रहे। कोई दीन का काम करते रहे तो कोई दीन पनाही का काम करते रहे, कोई दीन के निजाम का काम करते रहे तो दीन के बचाने का काम किसी ने किया, यूं ही सिस्टम चलता रहा। यहां तक कि यजीद खिलाफत पर बैठ गया, गासिबाना अंदाज में खिलाफत पर बैठ गया, तख्त तो उसका मिल गया, इमारत उसको मिली, बादशाहत उसको मिली, यहां पर वो खामोश ना रहा। दो बातें यहां अर्ज कर दूं, एक तो ये कि लोग कहते हैं कि अगर बैत करने से होता क्या था, फर्क क्या पड़ता था, मान ही लेते, इकराह के तौर पर मान लेते, जबरदस्ती मान लेते, क्या बात है, जान तो बचा थी, लेकिन वहां जान का सवाल नहीं था, वहां पर निजामे इस्लाम का सवाल था, दीने इस्लाम का सवाल था, दीन की बचाव, दीन को बचाने का सवाल था, क्योंकि यजीद वो था जो इस्लाम के खवानीन को तोड़ रहा था। अपने जो महरम लोग हैं, महरम औरतें हैं, उनके साथ निकाह को जायज कर रहा था,
शराब पीने को सब जाहिर समझता था और शराब पीता था, जुआ खेलता था, दुनिया भर के गुनाह कबीरा करता था। और अगर इसे इमाम हुमाम तस्लीम कर लेते, इमाम हुमाम इसके हाथ पर बैत कर लेते, तो होता ये कि जब जब यजीद का काम करता, जब जब यजीद का कोई अमल सामने आता, जैसे आज हम सिद्दीक अकबर के अमल को देखते हैं तो हम राह हिदायत पाते हैं, फारूक आजम के हुक्म को देखते हैं तो रहनुमाई पाते हैं, उस्मान गनी के कोई फैसले को देखते हैं तो हम अपने लिए हिदायत पाते हैं। तो अब ये खिलाफत राशिदा की बात थी, ये खुलफाए राशिदीन थे जो हमारी रास्ते को दिखाते थे, हमारी रहनुमाई फरमाते थे। यजीद भी यही चाहता था कि जैसे सिद्दीक अकबर को खलीफतुल मुस्लिमीन माना गया, अमीरुल मोमिनीन माना गया, नायबे रसूल माना गया, वैसे इसे भी माना जाए। और यह मुमकिन था सिर्फ इमाम हुमाम की बैत से, कि जब तक इमाम हुमाम बैत न करे यह मुमकिन ना था। तो यजीद यह चाहता था कि जब यजीद का नाम लिया जाए तो यह उसके काम का बात की जाए, उसके अमल की बात की जाए, तो यह बताया जाए कि देखो भाई यजीद तो वो है कि जिसकी ताईद इमाम हुसैन ने की वो कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं, वो शराब पी सकता है हम भी पी सकते हैं, वो नमाज छोड़ सकता है हम भी छोड़ सकते हैं। अरे इमाम हुसैन ने ताईद की है, दीन में रखना पड़ जाता, दीन बिगड़ जाता, तबाह ताराज हो जाता, दीन की बुनियादें हिल जाती। इमाम हुमाम देख रहे थे इस फासिक के हाथ पर अगर बैत कर लूं दीन मिट जाएगा। इसीलिए ख्वाजा-ए-खाजगा ने कहा कि दीन अस्त हुसैन, कि उस वक्त अगर दीन थे तो इमाम हुसैन थे, कि इनका हाथ किस पर पड़ जाता, किसकी ताईद कर जाते, किस रास्ते को इख्तियार करते, वो दीन बन जाता। और आपने यजीद की मुखालफत की, यजीद को बैत ना की, अपनी जाने जान को कुर्बान कर दिया, अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया, अपने आप को कुर्बान कर दिया और बता दिया कि मैं दीन हूं, ये जालिम है। अर्ज यही करना है कि ख्वाजा खाजगा ने एक शेर में जो बात कही है उसके पीछे बड़ा मजमून है, बहुत बड़ा मजमून है, कि उस दिन उस दौर में दीन भी हुसैन थे, दीन पनाह भी हुसैन थी, दीन भी आप, दीन की पनाह ही का जिम्मा भी आपका, चलकर भी बताना आपको है और बचाना भी आपको है। ये इमाम हुमाम की शान है। और साथ कितने हैं, 72 हैं, 72 लोग, सामने 24,000 का लश्कर है, 24,000 का लश्कर सामने इमाम हुमाम के साथ 72 है। लेकिन अज्म इतना आला, यहां पर एक बात याद आ रही है, क्योंकि इमाम हुमाम शहजादे मौला अली है, लोगों ने इनको समझा नहीं, ये शख्सियात को लोगों ने समझा नहीं। आज लोग 72 की बात करते हैं, मौला अली की वो रिवायत याद आ रही है, बानिया जामिया हज़रत शेखुल इस्लाम इमाम अनवारुल्लाह फारूकी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में नकल फरमाते हैं इस रिवायत। आप फरमाते हैं कि जब एक जंग का वाकया है, गालिबन सिफिन का जंग बंदी हुई, जंग तैयार है, लश्कर आमने सामने आ गए हैं, तो मुखालिफ सिमत से ये चर्चा होने लगी कि अली का लश्कर कैसा है, अली का लश्कर कैसा है, उनकी ताकत क्या है, उनकी कुव्वत क्या है, उनके पास कितने हथियार हैं, कितने घोड़े, कितने सवार हैं, इस बात पर चर्चा हो रही थी। तो मुखालिफ में बैठे हुए जो बड़े दानिश्वर लोग थे, सियासत की बड़ी बारीक दकीक नजर रखते थे, उनमें से किसी ने कहा कि लश्कर पर बात क्यों कर रहे हो, अली के लश्कर पर बात क्यों कर रहे हो, तुम अली को नहीं जानते, तुम अली को नहीं जानते। अरे अली के लश्कर को छोड़ो, अली तन्हा वो है कि सारा अरब अगर अली के सामने आ जाए तो अली तन्हा मुकाबला करेंगे।
برادران عزیز, تو بات کیا ہوئی؟ بات یہ ہوئی, اپنے کہیں یقیناً عقیدت میں ہو سکتا ہے, محبت, عقیدت, الفت, رفاقت, جو لفظ آپ استعمال کریں اس میں یہ بات, جذبات میں بات ہو سکتی ہے, لیکن ایک سامنے کا سپہ سالار یہ کہتا ہے اور یہ بات بڑی غور و خوض کے ساتھ کہتا ہے کہ علی کے لشکر کو نہ دیکھو, علی کے حوصلے کو دیکھو, علی کی ذات کو دیکھو, علی کی شخصیت کو پہچانو. علی وہ ہے کہ اگر سارا عرب, ہمارا لشکر تو ایک حصہ عرب ہے, سارا عرب بھی علی کے خلاف آ جائے تو علی وہ ذات ہے, علی وہ شخصیت ہے کہ تنے تنہا سب کا مقابلہ کر لے, سب کا مقابلہ کر لے. اور انداز بیان اس بات کا یقین دلا رہا ہے کہ صرف مقابلہ نہیں سب کا خاتمہ بھی کر دیں گے. ان کا جو انداز ہے حدیث کے, آپ وہ بات وہ روایت پڑھے تو سمجھ میں آئے, اور بانی جامعہ نے جس پیراہن میں پیش کیا تو سمجھ میں آئے گا کہ وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ ہم جیت نہیں سکتے, مقابلہ تو کرنا ہی ہے. کیونکہ بات کا جملہ یہی ہے, دوسرے جو سپہ سالار تھے انہوں نے کہا کہ دیکھو اب جنگ تو ہونی ہی ہے, مقابلہ تو کرنا ہی ہے, اب سامنے علی مرتضیٰ ہے یقیناً, لیکن مقابلہ تو کرنا. اسی لیے آخر میں قرآن اٹھانا پڑا, علی سے بچنے کے لیے قرآن اٹھانا پڑا کہ بھائی بس کر دو, بس کر دو, قرآن سامنے ہے, بس کر دو, بخش دو, یہ معاملہ ہے. تو یہ کون ہے؟ امام حسین اس وقت کربلا میں کوئی اور نہیں, مولائے کائنات کا جلوہ ہے, مولائے کائنات کا مظہر ہے, علی ہی علی کھڑے ہیں. ایک طرف سے دیکھو تو رسول نظر آتے ہیں, ایک طرف سے دیکھو تو علی نظر آتے ہیں, وہ امام حمام وہاں کھڑے ہیں. کیونکہ دین بھی وہی ہے, دین پناہ بھی وہی ہے, کہ جہاں حضور دین ہوتے تھے مولائے کائنات دین پناہ ہوتے تھے. اب ایک طرف ایک امام حمام کو دیکھتے ہیں تو دین کھڑے ہیں, دیکھتا ہے کہ رسول پاک کھڑے ہیں, اور ایک طرف دیکھتے ہیں کہ شمشیر بے نیام سامنے کھڑی ہے تو نظر آتا ہے کہ دین پناہ مولائے کائنات کھڑے ہیں. برادران عزیز, یقیناً اسی انداز کو خواجہ خواجگاہ نے دیکھا ہوگا, تبھی تو فرمایا کہ دین است حسین دین پناہ است حسین. دونوں وہی ہیں, دونوں جلوے اب ایک ہی مورت میں نظر آتے ہیں, ایک ہی صورت میں نظر آتے ہیں, اب دونوں جلوے ایک ہی میں نظر آ رہے ہیں. اسی لیے جب دور سے دیکھتے یزیدی تو کہتے کہ یہ تو کیا پیارے چہرے ہیں, سرور کائنات کی ہو بہو ہم شبی ہے, اور جب تلوار چلتی تو کہتے کہ علی کے لال ہے, چھوڑنا نہیں, دس دس ہزار ایک ساتھ جاؤ, ہزار ہزار ایک ساتھ جاؤ, کیونکہ ان کو ایک دو چار پانچ کافی نہیں ہوتے, بھوکا پیاسا رکھا. کیا وجہ تھی بھائی, چوبیس ہزار کا لشکر ہے, پانی دیتے تو کیا ہوتا؟ یہ ڈرتے تھے, ڈر تھا ان کو, پانی دے دیں گے کھانا دے دیں گے تو خیر جیت ہی نہیں سکتے, طریقے سے روک دیں گے, اس طریقے سے کوشش کرو. جتنی کوششیں تھی کر لی, شہادت لے لی. اور جیسے ابھی بڑا پیارا شعر کہا کہ یزید تھا حسین ہے, یزید تھا حسین ہے اور رہیں گے, کیونکہ حضور پاک نے کہا کہ یہ جدا نہیں ہوں گے قرآن سے, یہ ساتھ چلیں گے قرآن کے. برادران عزیز, بات کربلا کی آئی تو دل چاہتا ہے کہ ایک شہادت پڑھو, ایک شہادت پڑھو, اور وہ شہادت آج دل چاہتا ہے کہ حضرت عباس کی ہو. حضرت عباس کون؟ جن کو بنو ہاشم سب کہتے, بدر بنی ہاشم, جن کو بدر بنی ہاشم کہتے. ذرا تصور کیجئے, تصور کیجئے, کون کہہ رہے ہیں؟ حسن مجتبیٰ کہہ رہے ہیں, کون کہہ رہے ہیں؟ حسین امام حمام کہہ رہے ہیں کہ عباس تم بدر بنو ہاشم ہے, تم بنو ہاشم کا چاند ہو. ارے جن کو چہرے کو دیکھ کر امام حسن وہ کہ جن کا چہرہ دیکھے تو رسول پاک یاد آئے, امام حسین وہ کہ جن کا چہرہ دیکھے تو رسول پاک یاد آئے,
वो चेहरे वाले कहते हैं अब्बास तुम हमारे चांद हो, तुम हमारे चांद हो। और हजरत अब्बास को भी क्या शख्सियत अल्लाह ने दी, क्या शख्सियत आपकी अल्लाह अकबर। जब पढ़ते हैं आपको तो समझ में आता है कि तैयार किया अल्लाह ने आपको बड़े किरदार के लिए। इसीलिए आपको अब्बास अलम बरदार कहा गया कि आपकी शख्सियत भी ऊंची खवी है, कल शख्सियत 7 फुट की शख्सियत हजरत अब्बास। इसीलिए आपको सावन कहते थे, आपके हाथ इतने दराज के घुटनों के नीचे हाथ आते थे। और एक रिवायत में आता है कि ऊंट को चारा खिलाते तो ऐसा हाथ रखकर खिलाते, ऊंट की पीठ पर हाथ रखकर चारा खिलाते थे ऊंट को। वो शख्सियत हजरत अब्बास की 12 बरस की उम्र से आप गजवात में और सरियात में जंगात में आप साथ होते मौलाए कायनात। ये लोग कहते हैं कि हजरत अब्बास जो थे वो हम शबीह मौलाए कायनात थे, हम शबीह मौलाए कायनात। वही चेहरा, वही दाढ़ी घनी, वही चौड़ा सीना, ऊंचे पूरे। अगरचे के रिवायात में आता है कि मौलाए कायनात का खत उतना ऊंचा नहीं था, लेकिन हजरत अब्बास को अल्लाह ने बहुत बड़ा खत दिया। और मौला हुसैन फरमाते अब्बास तुम मेरा भरोसा हो। और एक बात यहां याद आ रही है कि मौलाए कायनात की खसूसियत थी कि बदर से लेकर फतेह मक्का तक हर एक जंग में जब कभी मौलाए कायनात हुजूर के साथ होते आपके हाथ में झंडा होता, हुजूर के अलमबरदार मौलाए कायनात इमाम हुसैन के अलमबरदार हजरत अब्बास। तो यूं नियाबत भी चल रही है, यूं तैयार किया जा रहा है, हजरत अब्बास को भी तैयार किया जा रहा है। हजरत अब्बास मौलाए कायनात की तरह अलमबरदारी किया करते थे इस्लाम की। अब आप मैदान करबला में हैं और जंग के अंदर सबसे अहम जो किरदार होता है वो अलमबरदार का होता है, क्योंकि जंग ये मानी जाती थी कि अगर झंडा गिर जाता तो जंग खत्म, जिसका झंडा नीचे आ जाए वो हार गया, उसने हार तस्लीम कर ली। इसलिए झंडा सबसे मजबूत के हाथ में दिया जाता, बदर में मौलाए कायनात के हाथ में, अहद में मौलाए कायनात के हाथ में, खैबर में मौलाए कायनात के हाथ में, खंदक में मौलाए कायनात के हाथ में, और अब करबला में हजरत अब्बास के हाथ में। सबसे मजबूत के हाथ में झंडा दिया जाता, और हजरत अब्बास थी ही शख्सियत में सी। अब झंडा लेकर आप खड़े हैं और देखते हैं बनू अखील की शहादतें हो गई। पहले जो दानिसार थे उन्होंने अपनी शहादतें पेश की, बात खानवादे की आई, बनू हाशिम की आई, तो हजरत अखील के जो रिश्तेदार थे आपके बेटे आपके भाई वो आगे बढ़े, मुस्लिम बिन अखील के भाई आगे बढ़े, आपके शहजादे आगे बढ़े, उन्होंने जामे शहादत नोश फरमा लिया। अब देखते क्या है कि मौलाए कायनात के जो दीगर अजवाद के शहजादे थे हजरत मोहम्मद, हजरत अबू बकर, हजरत उस्मान, ये नाम है मौलाए कायनात के शहजादों के। तो यहाँ एक बात अर्ज कर दूं, लोग आज कोशिश करते हैं कि मौला अली और शेखैन के दरमियान में कुछ दूरी पैदा हो जाए, ये बताने की कोशिश करते हैं कि कुछ दूरियां कुछ इख्तलाफात थे। याद रखें, इस बात को समझें कि मौलाए कायनात के शहजादे का नाम क्या है, अबू बकर है। मौलाए कायनात के शहजादे का नाम क्या है, उमर है। मौलाए कायनात के शहजादे का नाम क्या है, उस्मान है। ये मौलाए कायनात ने अपने बच्चों के नाम ये क्यों रखे होंगे, ये बात यही बात समझा रही है कि मौलाए कायनात ये चाहते थे कि जब भी अपने बच्चों को पुकारे अपने दोस्त की याद आए। अपने बच्चे को पुकारे अबू बकर तो सिद्दीक अकबर की याद आए, अपने बच्चे को पुकारे उमर तो फारूक आजम की याद आए, अपने बच्चे को पुकारे उस्मान तो उस्मान गनी की याद आए। ये मोहब्बत है, ये ताल्लुक है। अब मौलाए कायनात के शहजादों ने भी अपनी शहादतें पेश कर दी। अब बनू फातिमा के शहजादे इमाम कासिम भी गए हैं, औनो मोहम्मद अलैहिस्सलाम दोनों ने शहादतें दे दी। हजरत अब्बास देख रहे हैं मंदर, इमाम से जाते हैं पूछते हैं, इमाम मुझे इजाजत दीजिए, मुझे इजाजत दीजिए, मैं जाना चाहता हूं, आप पर कुर्बान होना चाहता हूं। लेकिन इमाम कहते हैं कि नहीं अब्बास,
तुम जाओगे तो कैसा होगा? मेरी हिम्मत तुम हो, तुम मेरे अलम बरदार हो। जब तक तुम खड़े हो जंग चल रही है, जब तक तुम मौजूद हो जंग जारी है, तुम नहीं जा सकते। दो तीन मरतबा आपने वापस कर दिया, अब एक और मारूते के साथ हाजिर हुए। अर्ज किया, इमाम बच्चों की प्यास बर्दाश्त, बेटी सकीना की प्यास बर्दाश्त नहीं होती। अली असगर की वो किलकारियां, वो आवाजें बर्दाश्त नहीं होती। मुझे इजाजत दीजिए, फुरात जाऊंगा, इनके लिए पानी लाऊंगा, कुछ भी करूंगा, पानी लेकर आऊं। इमाम ने पहले इनकार किया, लेकिन जब इसरार बढ़ा, आपने कहा कि अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे, जाओ मेरे भाई जाओ। अब हजरत अब्बास है, अपने बाएं हाथ में मशकीजा लिए घोड़े पर सवार हुए और फुरात की तरफ आगे बढ़े। नहरे फुरात पर पहरा लगा हुआ है। जैसे यजीदियों ने देखा कि हजरत अब्बास फुरात की तरफ बढ़ रहे हैं, 2000 यजीदियों को भेज दिया गया इनके मुकाबले के लिए। एक शख्सियत के लिए 2000 है, रोकने को आ गए हैं, तीर है, तलवार है, बर्चे हैं, बरस रहे हैं, लेकिन हजरत अब्बास अलमबरदार है कि रुकते नहीं, अपने घोड़े को दौड़ा रहे हैं, तलवार चला रहे हैं और आगे बढ़ते चले गए, बढ़ते चले गए। तीरों नेजों का कोई परवाह नहीं, जख्मों पे जख्मे खा रहे हैं, कोई परवाह नहीं। आप आगे बढ़े, आगे बढ़े, यहाँ तक कि अपने घोड़े को फुरात में दाखिल कर दिया, मशकीसा भर लिया, पानी बिल्कुल सामने था, लेकिन आपकी गैरत गवारा न करी कि मेरे इमाम प्यासे हो, मेरे इमाम के शहजादे प्यासे हो और मैं पानी पी लूं। ये साखी कौसर के नवासे के साथ मेरा सुलूक नहीं हो सकता। आपने पानी ना पिया, मशकीसा भर लिया, बाएं हाथ पे लगा लिया। अब सारी कोशिश, सारी ताकत ये है कि अब्बास के हाथ कटते हैं कट जाए, अब्बास के जख्म चूर चूर हो जाए, अब्बास का जिस्म छल्ली छल्ली हो गया, लेकिन आपने मशकीजा नहीं छोड़ा। शकी बदबख्त ने देखा कि अब्बास पर तीरों का कोई हमले का कोई असर नहीं हो रहा है, क्या करें। खरीब आया, एक तलवार ऐसी मारी कि बाया हाथ कट गया। आपने सीधी हाथ में मशकीजा लिया, आगे बढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे। फिर एक दूसरा शकी बदबख्त आता है, आपके सीधी हाथ को काट दिया, आपने मशकीजा ना छोड़ा, दांतों में मशकीजा पकड़ लिया, पैरों से घोड़े को हांक रहे हैं, आगे बढ़ते जा रहे हैं, नहरे फुरात से बाहर निकले। कोशिश यही है कि खेमे तक पानी को पहुंचा दे, शहजादे अली अज़हर को पानी पिला दे, बीबी सकीना को पानी पिला दे, अब्बास की जिंदगी कामयाब हो जाएगी। लेकिन बदबख्त को बर्दाश्त न था कि साखी कौसर के नवासे पानी पिए, उसने एक ऐसा तीर मारा कि हजरत अब्बास का मशकीजा फटा, आपके हलक में तीर पेवस्त हुआ। आप गिरे, आवाज दिए, अदरिकनी, अदरिकनी, मेरे भाई मेरी खबर लीजिए, अब्बास आपका जमीन पर आ गया है। हजरत अब्बास जमीन पर लेटे हैं, इमाम हुमाम दौड़ते हुए आए, चेहरे को साफ किया, कहा अब्बास तुम चले गए, मेरी कमर टूट गई, मेरी कमर टूट गई, अब्बास तुम चले गए, तुम मुझसे जुदा हो गए, तुम मेरी हिम्मत थे। और अब इमाम हुमाम कोशिश करते हैं, हजरत अब्बास के जिस्म को उठाए हुए हैं, जख्मों से चूर हजरत अब्बास है, इमाम कोशिश कर रहे हैं कि खैमत तक लाएं, लेकिन वो कवि है कल 7 फुट के अब्बास है। थोड़ी देर इमाम ने कोशिश की और थक कर बैठे, कहा अब्बास अब तुम पानी अपने नाना के हाथों से पी ले, इंशाल्लाह कुछ ही देर में मैं भी तुमसे मिलूंगा। ये वो अब्बास है कि जिन्होंने बीबी सकीना की प्यास के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, अली असगर की प्यास के लिए जान कुर्बान करी। तो अल्लाह ने वो शोहरत बख्शी, वो नाम बख्शा, वो याद आपकी बाकी रखी कि जहां पानी का याद आए, जहां करबला की याद हो, अब्बास की याद के बगैर वो कहानी अधूरी है। करबला अधूरा है हजरत अब्बास के जिक्र के बगैर, और हजरत अब्बास किसी के नहीं, हजरत अब्बास सबके हैं, हर हुसैनी के हजरत अब्बास है। बिरादरान अजीज, ऐसी ऐसी शहादतें किसको शहीद कर रहे हैं, किसकी किसका खून बहा रहे हैं,
किन के जिस्मों पर घोड़े दौड़ाए गए, ये कौन थे जिनके लिए जन्नत बनाई गई, जिनके लिए जन्नत बनाई गई, जिनके लिए हुजूर ने ऐलान फरमाया सईदा शबाब अहलिल जन्नत कि मेरे हसन और हुसैन ये जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। यहां एक बात जहन में आती है कि जब हुजूर पाक ने दीगर जो जन्नती सहाबा इकराम थे अहले बैत अतहार के उनका जिक्र किया तो कभी ये नहीं फरमाया। आप देखते हैं अशरे मुबशरा का जिक्र मिलता है एक ही हदीस में, फरमाया कि ये जन्नत में है, ये जन्नत में है, ये जन्नत में है, ये जन्नत में है, लेकिन उनका मकाम मर्तबा जन्नती है ये बताया। और जब हसनैन करीमैन की बात आई तो कहा कि सईदा शबाब अहले जन्नत, ये जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। बारहा जा बजा इनकी शख्सियत को बताया, इनके मकाम मर्तबे को बताया, क्योंकि ये इत्मामे हुज्जत थी, उम्मत को बताना था। और ऐसा क्या हुआ, हमने सुना सिद्दीक अकबर की मोहब्बत कैसी, फारूक आजम की मोहब्बत कैसी, हजरत उस्मान गनी की मोहब्बत कैसी, हजरत बिलाल, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हुम की मोहब्बत कैसी हसनैन करीमैन के साथ। तो 50 बरस के अरसे में ऐसा क्या हो गया कि जिनके लिए हजरत अबू हुरैरा वो शख्सियत, इनसे सैकड़ों हजारों हदीसें हमने सुनी, सबसे ज्यादा मुहदिसीन बताते हैं कि सबसे ज्यादा जिन्होंने हदीसें नकल फरमाई वो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु है, और आप हैं कि इमाम हुसैन के लिए आप अपने इमाम हुसैन के खदमे अथर के लिए अपना हाथ रख देते हैं। इमाम हुमाम कहते हैं चाचा अबू हुरैरा आप क्या कर रहे हैं, आप कहते हैं ये मेरी मोहब्बत है इमाम करने दें। हजरत उमर फारूक है मिंबर पर तशरीफ फरमा है, इमाम हुसैन कमसिन शहजादे हैं, कहते हैं कि हजरत फारूक चाचा फारूक ये मेरे नाना का मिंबर है। हदीस पाक में आता है खुतबे के दौरान इमाम हुमाम ने क्या कह दिया कि ये मेरे नाना का मिंबर है, क्योंकि हुजूर पाक को आप देखते थे बैठे। हजरत फारूक आजम वो शख्सियत अदल जिनका वस्फ है, वो नीचे उतरते हैं, इमाम हुमाम को गोद में लेते हैं, चूमते हैं, बाजू बिठाकर फरमाते हैं कि ए हुसैन सुनिए, ये जो सर पर बाल है ना, उमर के सर पे जो बाल है ये आपके नाना का सदका है। मतलब क्या है कि सरतापा उमर भी आपका है, सिर्फ मिंबर नहीं, मिंबर तो नाना का है, ये उमर भी आपके नाना का है। ये मोहब्बत फारूक आजम की है। सिद्दीक अकबर वो वाकया हमने सुना कि शानों पर अमीर मोमिनीन है, दोनों शहजादों को शानों पर लेके घूम रहे हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन, लोगों ने कहा कितनी प्यारी सवारी है शहजादो, सिद्दीक अकबर ने कहा कि नहीं सवार भी कितने प्यारे हैं, सवार भी कितने प्यारे हैं। ये मोहब्बत सहाबा इकराम की। और 50 बरस में ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ, ये लम्हे फिक्र है, ये सवाल है जो हमें पूछना है, हर एक को अपने से पूछना है कि 50 बरस में ऐसा क्या हुआ जिनकी जानिसारी के लिए सहाबा इकराम तैयार होते, जिनको अपने सर का ताज समझते, जिनके लिए सिद्दीक अकबर फरमाते कि मेरे घर वालों से बेहतर, मेरे घर वालों से ज्यादा मोहब्बत मैं हुजूर पाक के घर वालों से करता हूँ, फारूक आजम फरमा रहे हैं, उस्मान गनी फरमा रहे हैं, हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमा रहे हैं, तमाम सहाबा इकराम यही समझा रहे हैं कि इनसे मोहब्बत करो, इनसे मोहब्बत करो। लेकिन 50 बरस में ऐसा क्या हुआ कि ये मोहब्बत दुश्मनी में बदल गई, ये हुआ क्या है, इसको समझने की जरूरत है और अपने आप को सही रास्ते पर लाने की जरूरत है। एक शेर जो राजा पीर क़िबला हज़रत शेखुल इस्लाम फरमाते हैं कि जहां के धोखों में आने वालों, जहां की तारीख सामने है, जहां के धोखों में आने वालों, जहां की तारीख सामने है, वफा जमाने ने किससे की है, वफा जमाने ने किससे की है, ये किससे तुम दिल लगा रहे हो, ये किससे तुम दिल लगा रहे हो। अरे जब जमाना इमामों का ना हुआ, अरे जिनके लिए कायनात है उनके शहजादों के लिए जमाने वालों ने काम ना किया, उनके जान के दुश्मन हुए, तो हम जमाने वालों के साथ वफादारी निभा के क्या पाएंगे, तगा ही पाएंगे। वफादारी निभानी है तो पंजतन पाक के साथ निभाएं,
वफादारी निभानी है तो अहले बैत अतहार से निभाएं, वफादारी निभानी है तो वो खुलफाए राशिदीन से निभाएं, उनकी वफादारी काम आने वाली है। ये जमाने दारों की वफादारी काम आने वाली नहीं है, ये बात को समझने की जरूरत है। आज हम इससे दूर है, आज हमारा मामला रेवड़ की तरह हो गया, बकरियों का रेवड़ होता है, एक बकरी जिधर घुसी सब उधर ही जा रहे हैं। नहीं, हकीकत पर मबनी है इस्लाम, इस्लाम दलाइल की रोशनी में मबनी है, कुरान और हदीस पर मबनी है, आसार सहाबा पर मबनी है। इसको समझने की जरूरत है, उन्होंने जैसे दीन सिखाया है वो दीन सीखिए, सहाबा इकराम का किरदार को अपनाइए। अहले बैत दार ताल्लुक मैंने इसीलिए अपने हदीस जो आयत करीमा का इंतखाब फरमाया वही है कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। आप उसमें एक और जो आयत आगे का जो है वो भी ऐड कर सकते हैं, उलिल अम्र मिनकुम। वो कौन है उलिल अम्र? वो सहाबा इकराम है, वो खुलफाए राशिदीन है, इनसे सीखिए अहले बैत अतहार की मोहब्बत, किसी और से सीखने की जरूरत नहीं। इनसे सीखें तो सलीके मोहब्बत भी आएगा और तरीके उल्फत भी आएगा। इसको समझें, यही चंद मेरे मारुजात है। इस बात को याद रखें, दादा पीर क़िबला ने फरमाई है कि हुसैनियत जिसे कही है वो सबके बस की नहीं, सबके बस की नहीं। हुसैनियत जिसे कही है वो सबके बस की नहीं, खुदा की देन है वो जिसको सरफराज करे। वमा अलैना इल्ला